नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क्या मैं तुम्हें जन्नती औरतों के बारे में ना बताऊं? तो हमने कहा कि या रसूल अल्लाह, आप इरशाद फरमाइए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि पहली वो औरत जिसकी मोहब्बत, जिसका चैन उसके शौहर से जुड़ा हो। दूसरी वो औरत जो ज़्यादा बच्चे जनने वाली हो। और तीसरी वो औरत अगर उसका शौहर उसे बुरा भला कह दे या उसका शौहर उससे नाराज़ हो जाए तो वो अपने शौहर